Yeah, yesterday I came across these two vlogs of mine from first and second year of law school and I realized that I have come a long way. Now I know that everyone has their own journey. Everyone has their own way to deal with the work pressure. And at night, whensoever you come across self-doubt and fear, all is well, khud hi bolna padta hai. Because you need to calm yourself down, you need to tell yourself that you have to manage time, you need to have patience because you have to wait for your turn. So, introducing myself, if you are new to my channel, my name is Manika. I am a final year law student at Faculty of Law, University of Delhi. And today I'll be giving you a sneak peek into my life. So, chale. So, here is the to-do list for the day. Sabse pehle hume ready hona hai. Then hume college ke liye nikalna hai. 8 to 9 ka lecture attend karna hai drafting ka. 9 to 12 hamari internship diary ka submission hai. And by 1, we need to reach to the High Court for internship. We are already before Faculty of Law. Until I reach my class, I have an announcement for all the CLAT 2025 aspirants. So if you are someone who is planning to prepare for CLAT 2025, jinko law as a career bahut fascinate karta hai, and aap 11th 12th mein ho aur preparation start karna chahte ho, you want an inlet jahan pe aapko structured preparation mile, to PW got you covered. Basically PW ka jo is bar result raha 2024 mein, unko 6 mahine hue the market mein aaye hue legal respect mein, legal field mein, and unhone apna jo result nikala hai na, it's phenomenal. Matlab jo 29th AIR rank holder hai, it's from PW. And also 27 plus students got their seats in top 5 NLUs, and also 300 plus students got their seats in their dream NLUs. So it was an amazing result, you can see, right? So isliye, and also yaar, jo ye do batches hai na, ye jo leke aaye hain bahut hi reasonable rates mein hai right now. I don't know subsequently amount badh jaye to, but abhi ye bahut reasonable usme chal raha hai. Basically main aapko introduce karti hu do batch hai kya kya. CLAT Achievers 2025 batch and CLAT Achievers Pro 2025 batch. CLAT Achievers 2025 batch ke andar kya kya rehne wala hai, top teachers se लाइव क्लासेस रहने वाली हैं आपको. इन सब क्लासेस की आपको रिकॉर्डिंग मिलने वाली है 24/7. कभी भी आप खोल के देख सकते हो. इवन आपके बोर्ड्स आ जाते हैं बीच में, आपको कहीं जाना पड़ता है, आपकी तबीयत ठीक नहीं है, कभी भी यू कैन एक्सेस दीज क्लासेस. विद दैट आपको डेली प्रैक्टिस क्वेश्चंस मिलने वाले हैं विद सॉल्यूशंस. एंड अगर मैं इंट्रोड्यूस करूं क्लैट अचीवर्स प्रो बैच ऑफ 2025, जो कि इसमें होने वाले हैं. देखो ये बैच मुझे इसलिए ज्यादा अच्छा लगा क्योंकि इसमें क्या है ना, इसमें इन्होंने ये चीज ऐड करी है कि जितने भी अपकमिंग बैचेस आएंगे ना विद रिस्पेक्ट टू क्लैट, उन सबका एक्सेस आपको इस बैच के थ्रू मिल जाएगा. मतलब अभी वाला जो बैच है वो तो आपको मिलेगा ही, सब्सिक्वेंटली जितने भी बैचेस आएंगे विद रिस्पेक्ट टू क्लैट 2025, उन सबका एक्सेस आपके पास होगा विद रिस्पेक्ट टू दिस बैच. सो इस बैच में मिलने वाले हैं आपको 10,000 प्लस प्रैक्टिस क्वेश्चंस विद सॉल्यूशंस. एंड गाइस, ऑल्सो अगर मैं अमाउंट कोट करूं स्पेसिफिकली, इट्स वेरी मिनिमल. अगर मैं बात करूं क्लैट अचीवर्स 2025 जो कि एक नॉर्मल बैच है, उसका अमाउंट रहने वाला है 6,999 जो कि पहले था 12,000. और अगर मैं बात करूं क्लैट अचीवर्स प्रो 2025 बैच की, जिसका पहले अमाउंट था 26,000 जो कि आपको अब मिलने वाला है 11,999 ओनली. एंड ऑल्सो इफ यू वुड बी एडिंग माई कूपन कोड विच इज लीगल 500, यू वुड बी गेटिंग एन एडिशनल डिस्काउंट ऑफ 500 रुपीज. So what are you waiting for? It's a limited time offer. Link नीचे दिया हुआ है description में, जाओ and grab your offer. So we are on the third floor, right side में है क्या अपनी class? नहीं, there are some other teacher is teaching. It's 8 o'clock. You can see and people are here. Our sir is not here till now. Let's sit in the class and now he is here. And जो ये 8 बजे वाली जो strength दिख रही है ना, trust me, it's more so with respect to attendance, because end में ही attendance का hustle शुरू होता है. Then we got done with this class and now we are in the moot court class where we need to submit our internship diary. I am already done and Yachna is explaining me the last moment pressure with respect to submission, and this guy beside her is trying to help her out with respect to her submissions. And देखो ये सामने चल रहा है mock trial. नहीं, ये मूड कोर्ट नहीं है, मॉक ट्रायल है. देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन टू, एंड सामने वो मेरी फ्रेंड है स्नेहा. अच्छा हाँ, मॉक ट्रायल और मूड कोर्ट में क्या डिफरेंस होता है, आई टू गॉट टू नो अबाउट इट क्वाइट लेट बिकॉज 5th सेमेस्टर में हमारे दोनों होते हैं मॉक ट्रायल और मूड कोर्ट. अगर मैं सिंपल वर्ड्स में एक्सप्लेन करूँ ना, तो मॉक ट्रायल वो होता है जो हम ट्रायल स्टेज तक करते हैं, और मूड कोर्ट वो होता है जो हम हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में करते हैं. हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में होती है क्वेश्चन ऑफ लॉ पे बात, जो कि हम करते हैं मूट कोर्ट में. वेयर एज मॉक ट्रायल में हम करते हैं चीफ एंड क्रॉस ऑफ द विटनेसेस. सो ये है थोड़ा बेसिक डिफरेंस, बाकी आपको स्क्रीन पे दिख जाएगा. एंड ये है शाजिया, शी इज दीप्ति, मिस्टर कौशिक इज राइट हेयर, एंड हम लोग कर रहे हैं चाय पर चर्चा. नहीं, ये दोनों कर रहे हैं चाय पर चर्चा एंड वी वर हैविंग आर लंच.
यार पता है आज बहुत मस्ती चीज हुई, द चाय वाले भैया हम उनके पास जब गए पेमेंट करने, ही वॉज लाइक आप तो यूट्यूब वाली मैडम हो ना, आई वॉज सो शॉक्ड एंड इट वॉज लाइक फर्स्ट टाइम मैंने कुछ ऐसा एक्सपीरियंस किया है तो आई वॉन्टेड टू शेयर इट विद यू. मैंने चेंज कर लिया है फॉर इंटर्नशिप एंड मैं बहुत खुश हूँ, एंड इवन वेल एडिटिंग दिस वीडियो मुझे जब ये याद आ रहा है ना तो आई एम फीलिंग सो गुड. वी आर हेडिंग टूवर्ड्स द मेट्रो स्टेशन. तो चलो मैं आपको थोड़ा सा ना इस केस के बारे में बताती हूँ. देखो वैसे तो मेरी इंटर्नशिप खत्म हो चुकी है बट एट द टाइम ऑफ इंटर्नशिप आई वॉज इन्वॉल्व इन दिस केस. इसके फैक्ट्स और रिसर्च मैंने बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूट किया है इन दिस, एंड ऑल्सो सर कॉल्ड मी एंड सेड कि आज इसका फाइनल जजमेंट डे है, इफ़ यू वॉन्ट टू कम यू शुड कम. तो आई वॉज लाइक हाँ यार जाना चाहिए. तो मैं आपको अगर बेसिक फैक्ट्स बताऊँ तो इट्स लाइक गर्ल एंड बॉय लव्ड ईच अदर, दे एलोप बिकॉज देयर पेरेंट्स डिड नॉट एग्री ऑन मैरिंग देम, क्योंकि इंटरकास्ट इशू था. तो जब वो मतलब भाग जाते हैं अपने घर से तो सब्सिक्वेंटली उनके पेरेंट्स अब कोर्ट में आते हैं और वो कहते हैं कि हमें अपनी लड़की की कस्टडी चाहिए. ठीक है, वो लड़का हमारी लड़की को भगा के ले गया है जो यूजुअली होता है. तो अब हम लोगों को ये प्रूफ करना है शी इज़ अ मेजर एंड शी इज़ एक्चुअली अ मेजर, जिसको सामने वाली पार्टी ट्राई कर रही है माइनर प्रूफ करने का. बट द मेट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट्स एंड बर्थ सर्टिफिकेट्स से अदरवाइज एंड दे आर इन आर फेवर. तो हम अब बनवा रहे हैं अपने पासेस ऑफ आर क्लाइंट एज वेल एज माइन बिकॉज आई एम एन इंटर्न. एडवोकेट्स के लिए तो कोई ज़रूरत है नहीं, आपको पता ही है. तो हम आ चुके हैं इन द हाई कोर्ट एंड वी आर हेडिंग टूवर्ड्स द बिल्डिंग. सो देखो हाई कोर्ट का ना इन्वायरमेंट बहुत ही प्यारा होता है, बहुत सूदिंग होता है. मतलब डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में ना आपको बहुत ना ऐसे डिस्गस्टिंग फील होता है कभी कभार कि व्हाई हैव वी एंटर्ड इनटू दिस प्रोफेशन, बट हाई कोर्ट इज काइंड ऑफ डिफरेंट. नाउ वी आर वेटिंग फॉर द क्लॉक टू टेक 4 बिकॉज जज वॉन्ट्स टू टॉक टू दैट गर्ल इन पर्सन टू क्लैरिफाई वॉट शी एक्चुअली वॉन्ट्स, हाउ शी इज फीलिंग. And let me tell you, justice prevailed. She won. She is a major and she got her liberty back. Now I am extremely tired and heading back home. So guys, I'm back home. It's already 9. Now I have to go somewhere. But before doing that, I want to give you 3 advice जो मुझे लगता है कि शायद मुझे before I begin with law school किसी ने दी होती तो मेरी life बहुत ज़्यादा sorted हो जाती. The first one is find yourself a mentor. ठीक है. द सेकेंड वन इन इज वर्क लाइफ बैलेंस, जो कि मुझे लगता है मैंने नहीं किया था इन द स्टार्टिंग फर्स्ट ईयर ऑफ द लॉ स्कूल. एंड द थर्ड थिंग इज फिजिकल हेल्थ इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट, अपने लिए एक मेंटर ढूंढना इज वेरी इंपॉर्टेंट. मुझे अब जाके इन थर्ड ईयर आई फील कि मुझे कोई मेंटर करने वाला मिला है. दैट कैन बी एनी वन, आइदर योर सीनियर, योर टीचर और मे बी योर कजन हु हैज वॉक्ड ऑन दिस लीगल पाथ, क्योंकि वो आपको आसानी से बता सकते हैं वेयर वुड बी अ स्पीड ब्रेकर, वेयर वुड बी अ पिट वेयर यू कैन फॉल. तो ये सब चीजें गाइड करने के लिए ना एक ऐसा बंदा ढूंढो जो आपको परफेक्टली गाइड कर पाए कि आपको कैसे आगे बढ़ना है, बिकॉज लाइफ बिकम्स सो ईजी आफ्टर दैट. सेकेंड चीज़ जो मैंने बताई, वर्क लाइफ बैलेंस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. अगर आप चीज़ों को सेग्रीगेट करके चलोगे, डिवाइड करके चलोगे, प्लान करके चलोगे तो लाइफ बहुत ईजी लगेगी, नहीं तो पूरा दिन कहाँ चला जाएगा पता भी नहीं लगेगा. और एट द एंड जब सेमेस्टर एग्जाम्स आएंगे, सबमिशन्स आएंगे, प्रेजेंटेशन आएंगी, यू वुड बी डूम्ड. ओके, सो सब कुछ प्लान करके चलो, स्ट्रक्चर्ड करके चलो एंड फाइंड द बेस्ट वे जिससे कि आप अपना काम मैनेज कर पाते हो. मैं लिखने में बिलीव रखती हूँ, मुझे लगता है कि लिख के प्लान करके आई कैन डू द थिंग्स इन अ बेटर वे. तो आप अपना वे फाइंड कर सकते हो. एंड द थर्ड थिंग, फिजिकल हेल्थ. यू कैन सी, मतलब मैंने थोड़ा वेट पुट ऑन करा है इफ यू कैन सी, राइट. तो ये क्यों किया है, बेसिकली क्या है, इन द इनिशियल ईयर्स मैंने, मतलब स्टार्टिंग ऑफ द लॉ स्कूल, मैंने ध्यान नहीं दिया अपने वेट और इस सब चीज़ों पर. आई वॉज सो फोकस्ड इन टू अकेडमिक्स थिंग्स एंड मैं मतलब पूरे टाइम पढ़ रही हूँ या फिर कुछ भी कर रही हूँ, बट मैं फिजिकली कोई एफर्ट्स कर ही नहीं रही. मैं ना वॉक पे जा रही हूँ, ना एक्सरसाइज कर रही हूँ, ना योगा, नथिंग. तो सब्सिक्वेंटली आई रियलाइज द वैल्यू ऑफ द सेम व्हेन आई फेल इल. तब मैंने ये सब करना शुरू किया एंड लाइक पास्ट 5-6 मंथ्स आई हैव लाइक सीन अ लॉट ऑफ चेंज इन टू माई मेंटल एज वेल एज फिजिकल हेल्थ ड्यू टू दोज फिजिकल एक्टिविटी. सो कोई भी एक फिजिकल एक्टिविटी अपने रूटीन में डालो एंड योर लाइफ वुड बी मोर देन सॉर्टेड इन द लॉ स्कूल. तो मैंने 3 क्या क्या चीजें बताई. सबसे पहला तो फाइंड योर सेल्फ अ मेंटर, दूसरी वर्क लाइफ बैलेंस एंड तीसरी चीज है हमारी फिजिकल एक्टिविटी. ये 3 चीजों को ध्यान रखना, दिमाग में रखना एंड फॉलो करना, इट वुड मेक योर लाइफ वेरी इजी. ट्रस्ट मी, एक बार करके देख लो, एक हफ्ते के लिए मे बी, एंड यू वुड रियलाइज द चेंज. ठीक है, सो विद दैट वी आर डन विद दिस वीडियो. आई होप कि कुछ तो अच्छा लगा होगा पूरी वीडियो में. अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब, डू हिट द बेल आइकन फॉर मोर सच अपडेट्स. एंड यार कोई भी सजेशन हो, कोई क्वेश्चंस हो, कुछ भी पूछना हो, आई विल बी हैप्पी टू हेल्प. कमेंट डाउन बिलो. इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो. अरे यार करना है नहीं करना आपकी मर्जी है, ठीक है, तो कर सकते हो. अगर मैं कुछ हेल्प कर पाई आपकी अपनी लाइफ में तो मेरा ऐसा लगता है मुझे कि किसी भी एक बंदे की भी हेल्प हो जाएगी तो मुझे भी बहुत अच्छा लगेगा, बिकॉज आई इनिशियली लैक्ड सर्टेन सीनियर जो मुझे हेल्प कर पाए, बट आई एम हेयर टू हेल्प यू आउट. अगर मैं आपकी हेल्प कर पाऊँ तो आई विल बी हैप्पी टू डू दैट. चलो जी, इसके साथ आज का ज्ञान समाप्त होता है. हंसते रहो, मुस्कुराते रहो एंड स्टे ट्यून्ड फॉर मोर. बाय.